गाइस मेरा बस एक ही दोस्त है और वो आज गेम छोड़ के जा रहा है क्योंकि उसका कमाने का उम्र हो चुका है। और जाते जाते मुझे एक शायरी बोल के गया कि भाई तू इस शायरी को अपलोड करना, देखना बहुत ज्यादा व्यूज आएंगे। बाकी तो भाई मैं बहुत टूट चुका हूँ यार। तुम लोग भी सुनो शायरी, अच्छा लगे तो ही लाइक करना। जब पहली बार तुझे खेला तो लगा अपनी दुनिया मिल गई। हर मुसीबत में तूने साथ तो बहुत दिया, लेकिन बर्बाद भी हमें कम नहीं किया। अब हमारे बाद इस महफिलों में अफसाने बहा होंगे, बाहर हमको ढूंढेंगे, ना जाने हम कहाँ हों।